Hi, welcome Adarsh to Bullseye Jaipur. Thank you so much for joining us and congratulations to you that you converted NLIU Bhopal. And please tell us about something about yourself. आप सबसे पहले अपनी जर्नी के बारे में 2 to 3 points कि आपको कब लगा कि you have to join the law और आपका जर्नी कैसा रहा in few words please. Over to you बेटा. Hi, I'm Adarsh Gautam from Bhopal. I secured AIER 259 in CLAT. I thought about CLAT about law in class 11th, and then I got to know about CLAT that there's an entrance exam for CLAT, and then I started my preparation from class 12th, and I gave CLAT last year also, in which I secured 1484 rank, and this year I was a dropper. And I got it converted to 259 rank. Okay, that's great. Well done. And what do you think? What is the most important ingredient to crack CLAT on this particular pattern? Although we know कि the pattern is little distorted nowadays, थोड़ा बिगड़ चुका है pattern पूरा. But what do you think? What is the most important ingredient? Sir, reading and critical thinking. I think that is this do two things are most important. I mean, if you can read, you can perform well in four sections. And in GK also, we can perform by reading newspapers. And critical thinking is involved in English also, legal also, CR also, and I think in maths also because we have to convert that passages into data because they are not giving graphs. So I think I think reading and critical thinking is one of the most important Most factors. important part is reading and thinking. Okay, So so you Adarsh, so what all steps did you follow to increase your reading and increase your concentration and focus better on the while reading the newspaper or anything you read? as in the starting of my preparation, I started with newspapers because I am not reading novels and this from my childhood was never a reader from beginning. So I started with newspapers and then I got to know to increase vocab. So there are some books particularly for increasing your vocab in very less time if you work upon it sincerely. So I started with reading newspapers in the Hindu, the Indian Express, and increasing my vocab and and also I gave emphasis on solving different type of passages because of different genres like economics, like fiction, and like geography, and different more because CLAT is like हर they सेक्शन can से give. आता है वो आरसी में हर एक जॉनर से आता है. ग्रेट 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 ग्रेट. सो आदर्श, व्हाट वाज द लाइक यू टोल्ड दैट लास्ट ईयर तुम्हारा 1484 रैंक आया था. सो तुमने अपने स्ट्रेटजी में क्या-क्या चेंजेस किए इस साल रैंक को इंप्रूव करने के लिए? फर्स्ट थिंग सर, लाइक लास्ट ईयर आई वाज मूविंग लाइक बस जा रहा हूँ भीड़ के साथ. मुझे नहीं पता था मुझे क्या करना है नेक्स्ट डे, मतलब कुछ भी मुझे आइडिया नहीं रहता था. बस मॉक्स दे रहा हूँ उनको एनालाइज कर रहा हूँ, बट आई वाज नॉट गेटिंग दैट वीक पॉइंट क्या है मेरा, मुझे समझ ही नहीं आता था. एंड दिस ईयर दैट मेजर चेंज वॉज कि आई गॉट मेंटरशिप दैट कि कहाँ इम्प्रूव करना है, कहाँ इम्प्रूव नहीं करना है, कहाँ स्टेबल है स्कोर, वहाँ पे और एफर्ट डालने से कुछ होगा नहीं ज्यादा, एंड कहाँ रियली एफर्ट डालने से काफी इम्प्रूवमेंट आ जाएगा. तो आई थिंक दैट वो गाइडेंस और वो मेंटरशिप जो लास्ट ईयर मुझे नहीं मिल पा रहा था, इस साल मुझे मिला. एंड अनिकेत सर हेल्प मी अलॉट, पंकज हेल्प मी अलॉट, सारी मतलब मुझे आई थिंक मेरा वीक आई पॉइंट थिंक था अनिकेत सर इज मैथ्स. योर मेन मेंटर. यू नीड यू आर ऑलवेज कॉन्टेक्टिंग अनिकेत सर. अनिकेत सर कीप ऑन टेलिंग मी कि ओके आदर्श इधर, आदर्श इधर. एंड आई वाज लाइक अच्छा मेरा तो बात नहीं हो रहा है. देन ही टोल्ड मी कि आदर्श वॉच ऑल द रिकॉर्डिंग्स. आदर्श कभी भी लाइव नहीं देखता है, वो जो है वो सारी चीजें रिकॉर्डेड देखता है. यस राइट सर, ड्यू टू सम टाइम कॉन्स्टेंट और वी स्केड्यूल लाइक मिसमैच, नहीं स्केड्यूल दैट्स गुड. मैच नहीं होता था. ठीक है नहीं दैट्स गुड. ठीक है ठीक है. अनिकेत सर ने आपका पूरा मेंटरशिप किया. एंड व्हाट डू यू थिंक कि अभी आपने जैसा अभी बताया कि रीडिंग जो है, क्रिटिकल एबिलिटी जो है, उसके अलावा जो है हम किन चीजों के ऊपर फोकस कर सकते हैं? अब की बार का पैटर्न नो डाउट थोड़ा सा अलग था, थोड़ा सा पेपर इलॉजिकल भी था, बट डेफिनेटली नंबर ऑफ सीट्स जो है वो सेम रही और कुछ बच्चों को नुकसान भी हुआ.
टाइमिंग की वजह से भी, और बहुत सारे इशू रहे कि जी के काफी लॉजिकल पूछ लिया तो कोई पैनिक कर गया. सो व्हाट इज द वन थिंग की जो और रिक्वायर्ड है इसको पेपर को क्लियर करने के लिए कि ठीक है आपके पास मतलब दो चीजें हैं कि आपको रीडिंग आपका अच्छा हो गया, क्रिटिकल एबिलिटी अच्छा हो गया. हाउ इम्पोर्टेंट इज टू कीप द काम ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन? यस सर, कामनेस तो बहुत ज्यादा जरूरी है. आई थिंक प्रिपरेशन के टाइम भी पेशेंस एंड कामनेस बहुत जरूरी है, बिकॉज क्लैट का तो पिछले साल और इस साल दोनों पोस्टपोन पोस्टपोन पोस्टपोन, एंड दे इंट्रोड्यूस चेंजेस कभी भी, मतलब उनको फर्क नहीं पड़ेगा. तो एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली कि पेपर के टाइम कुछ भी हो सकता है. हो सकता है कि आपका जो सबसे स्ट्रॉन्ग सेक्शन है वो सबसे वीक सेक्शन हो जाए, तो यू नीड टू स्ट्रेटेजाइज, उधर वापस बनाना पड़ेगा. एक मिनट रुक जाओ और वापस स्ट्रेटेजी बनाओ कि मुझे करना है. अदरवाइज तुम बस अगर अपन जाते जा रहे हैं तो आखिरी सेक्शन छूट जाएगा एंड वो हार्म करेगा बाद में. तो आई थिंक कि स्ट्रेटेजी मतलब चेंज करना, फ्लेक्सिबिलिटी रहना चाहिए कि अगर मॉक्स में कम नंबर आ रहे हैं तो क्यों आ रहे हैं वो सोचना चाहिए, ना कि बस कम आ रहे हैं लोग, मतलब रोना नहीं चाहिए. एंड यू नो चेंज, आई थिंक चेंज इज मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्टर इन क्लैट लास्ट सिंस लास्ट 2-3 years, लाइक दे आर की चेंज इज द ओनली कांस्टेंट थिंग इन क्लैट. यस सर ठीक है, ग्रेट, ओके. सो आप बुलसाई जो है, बुलसाई के कांटेक्ट में आप कैसे आए? आई थिंक मेरे ख्याल से नहीं कि सर से आपकी बात होती थी, और आई थिंक सर की जो स्पीड वीडियोस है शायद वो देखकर आप बुलसाई के कांटेक्ट में आए. And how was your journey with Bullseye Jaipur? कैसा आपका journey रहा Bullseye Jaipur के साथ? I got to know about Bullseye from Telegram, and okay. someone said कि they do videos on YouTube. So I watched Aniket sir videos on YouTube maths वाले, because I was some weak on calculation. So I watched that, and उसके बाद मुझे Prime का एक folder दिखा, तो मैंने Prime की videos देखने start करे. जो मुझे कहीं मिल नहीं रहा था, मतलब अलग अलग चीजें मिलती थी पर कंबाइन करके कहीं नहीं मिलता था. तो देन आई गॉट टू नो अबाउट कि ये तो सब जीके एंड मैथ्स के लिए, तो आई वॉज लाइक कि बोलसा है ही मुझे बेस्ट लग रहा है उस टाइम पे. And then I got into मैंने बोला भी था कि मॉक्स में कब तेरे से होता नहीं था क्वेश्चन, तो मैं बोलता तेरे लिए है ही नहीं, टफ है बहुत, बैंक पीओ के कॉपी पेस्ट होते थे ना तो. हाँ. और अब तो खुद भी तुम क्वेश्चन बनाने लगे हो, राइट? यस सर, एक ट्राई किया था. उसमें सब कुछ मिला था. ठीक है, तो कितना इम्पोर्टेंट है आपका कि आप मुझे ये चीज बताओ कि इस कोचिंग का जो रोल है कि बुलसाई जयपुर जो है इसका रोल आपकी लाइफ में कैसा रहा इस जर्नी के अंदर? एंड लेट अस बी फ्रैंक, मतलब ऐसा नहीं है कि वी आर आस्किंग प्रेज फ्रॉम यू कि हाँ हमारा तारीफ आप कीजिए, बट एक्चुअल में हमारे मॉक टेस्ट को आप कैसे रेट करेंगे? हाउ यू विल एड्रेस, हाउ यू विल रेट दी मेंटरशिप? बेसिकली मेंटरशिप आपके अनिकेत सर के साथ पूरा आपने पूरा प्रिपेयर किया है. सो व्हाट डू यू थिंक कि हाउ बुलसाई स्टैंड आउट इन ऑल दीज थिंग्स? एंड वन मोर थिंग कि कहाँ पर हम लोग इम्प्रूव कर सकते हैं, बुलसाई जयपुर कहाँ इम्प्रूव कर सकता है? सर, फर्स्ट थिंग मॉक्स के लिए, मॉक्स आई थिंक आर प्रिटी लाइक क्लैट ओनली, क्लैट के जैसे ही हैं, बस मतलब क्लैट चेंज कर देता है. अब नेक्स्ट ईयर आप डेट्स मत पूछना मॉक्स में, बिकॉज दे विल चेंज अगेन. मॉक में कुछ भी गलती कर सकते हैं, बोल देंगे कि प्रैक्टिस करवा रहे हैं, गलती कर रहे हैं. यस सर, एंड सेकंड थिंग आई गॉट लाइक जो गाइडेंस एंड मेंटरशिप होती है, लाइक कभी मॉक्स में कम स्कोर आ रहा है तो आप कभी भी जाके पूछ लो अपने टीचर से, अपनी फैकल्टी से. अनिकेत सर से मैं पूछता था तो लाइक कि मुझे अटेम्प्ट बढ़ाने में कुछ गलती कर रहा हूँ, मुझे खुद को समझ में नहीं आती थी. मैं दो बार देख लेता था, तीन बार देख लूँ मुझे नहीं आता था समझ में. तो लाइक कि अनिकेत सर हेल्प मी अलॉट कि उनने मुझे बताया कि कहाँ गलती कर रहा हूँ मैं. मैं कभी कभी बहुत सारे मॉक्स दे रहा था तो उसकी भी ज़रूरत नहीं थी, मतलब बहुत सारे डिफरेंट मॉक्स देने की. तो आई थॉट तो अनिकेत सर ने मुझे बताया कि किस तरीके से एंड किस टाइप से मॉक्स को अप्रोच करना चाहिए. एंड सर प्राइम की क्लासेस, प्राइम 44, फैब 44, प्राइम प्लस, इन सब ने मतलब मुझे पता था कि ये सारा डाटा है, पर मुझे यकीन नहीं होता था, मुझे कॉन्फिडेंस नहीं था कि ये सारा मेरे दिमाग में स्टोर है. तो प्राइम 44 कंपेंशंस करके मुझे लगा कि हाँ अब मुझे बन रहा है, अब ये सारा स्टोरेज में फिट हो गया अंदर.
एंड तीन से चार बार एक एक चीज रिपीट की. मुझे एक बुक दिख रही, इंग्लिश इज इजी. यस सर, वो गैप की इंग्लिश इज नहीं. आई रेड लास्ट ईयर, मैंने स्टार्ट किया था इंग्लिश इजी से. फर्स्ट बुक वही थी मेरी प्रिपरेशन की. आपको and, प्राइम प्लस और फैब 44 वो कैसे लगे कि प्राइम प्लस और फैब 44 जो है, हाउ यू गोना रेट देम? सर आई थिंक वो वन स्टॉप सॉल्यूशन है, बिकॉज़ सारे कॉम्प्रिहेंशंस करना, सारे आई थिंक ईयर में कितने भी 200 अराउंड टॉपिक्स होते हैं, उन सब पे अलग अलग जगह बहुत कुछ मिलेगा, पर एक जगह पूरा करना इज लाइक कि वो मिलता नहीं कहीं. एंड आई गॉट टू नो, मतलब मुझे प्राइम 44, प्राइम प्लस और फैब 44 ने तो बहुत हेल्प करी. मैंने तो दो तीन बार करा एंड मुझे तो आई वाज की कॉन्फिडेंट कि अब जीके तो बन. सेट नंबर 73 तो डायरेक्टली आया था पेपर में, वेटलैंड वाला. यस सर, वेटलैंड वाला डायरेक्टली आ गया हमारे पास, पूरा सेट वही था. एंड सर वो भी रहता है कि न्यूज़पेपर्स पढ़ते सब हैं, बट हम वहां से इन्फॉर्मेशन नहीं निकाल पाते, और इतना स्टोर, इतना मतलब याद करना इज नॉट पॉसिबल कि हर दिन का याद हो जाए. तो वो कंटिन्यूटी के लिए पैसेजेस जो प्राइम 44 प्राइम प्लस में थे, फैब 44 में थे, वो दैट वाज लाइक कि रियली नीडेड था उस टाइम पे, एंड दैट हेल्प मी अलॉट. बट वो बात अलग है सर कि मतलब उन लोग ने डेट्स पूछ ली, जैसे अपन ने मुजीबुर रहमान का वो पढ़ा था, बांग्लादेश का सब पढ़ा था, पर ये नहीं पढ़ा था. पढ़ रखा था, बट उसका डेथ हमने नहीं पढ़ा था. यस सर, डेट नहीं पढ़ी थी. बट वो मेरे ख्याल से वो इलॉजिकल क्वेश्चन था, वो स्टैटिक भी नहीं था. यस सर, वो लॉजिकल नहीं था. ऑल्दो आई डिड इट करेक्ट, क्योंकि मुझे मैंने टुक्का मारा, मुझे मेरा लग गया बस. आदर्श, तुमने अपग्रेड के लिए क्या क्या ऑप्शन ऊपर रखे हैं? जोधपुर नीचे रखा है क्या भोपाल से? यस सर, होम टाउन फैक्टर. चलो यू आर फ्रॉम भोपाल ओनली. ठीक है, ठीक है आदर्श. एक एडवाइस आपकी तरफ से जो न्यू एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए. आई थिंक एक वन पीस ऑफ एडवाइस विल बी कि फाइंड द करेक्ट गाइडेंस. अगर गाइडेंस करेक्ट नहीं होगा ना, तो जितने भी एफर्ट्स जाएंगे वो करेक्ट रोड पे नहीं जा पाओगे, मतलब करेक्ट डायरेक्शन में नहीं जाएंगे. और अगर वो एफर्ट्स करेक्ट डायरेक्शन में नहीं जाएंगे तो वो वेस्ट हो जाएगा. मतलब आई थिंक 90% एस्पिरेंट्स का ये प्रॉब्लम होता है कि वो लोग लग जाते हैं, बट करेक्ट गाइडेंस की वजह से, करेक्ट मेंटर्स की वजह से पॉसिबल नहीं होता क्लैट निकालना. तो आई थिंक कि गाइडेंस और रेजिलियंस बहुत बड़ा फैक्टर है. मतलब अगर गाइडर अच्छा मिल गया, मेंटर अच्छा मिल गया, एंड आप नहीं कर रहे हो, तो वो फिर कोई मतलब का नहीं है. आई थिंक गाइडेंस एंड रेजिलियंस, पेशेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्लैट के लिए. लास्ट मंथ में आई गॉट पूरा कंपाइलेशन जीके का, एंड लाइक कंपाइलेशन पीडीएफ सब जगह मिलेंगी, पूरे सब जगह मिलती है, बट पीडीएफ पढ़ के एक बार में याद नहीं होती. तो दैट वॉज लाइक कि पंकज सर ने रिपीटेड रिविजन करवाया. हाँ मुझे पता है. तो मतलब मैंने सारा वापस सुना, दो बार रिविजन हुआ, तो पूरा फिट हो गया. मुझे मतलब देखने की जरूरत नहीं पड़ी. मैं तो पीडीएफ देखता ही नहीं था, बस जो रिविजन होता था बस उसको ही देख लेता, एंड लाइक वो फिट ही हो गया दिमाग में. ग्रेट, चलिए आदर्श, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, एंड वी विश यू ऑल द लक. एंड आप बहुत आगे बढ़े, आप जीवन में सबसे आगे निकले, जो भी आपका करियर ऑब्जेक्टिव है, आप कॉर्पोरेट में जाना चाहें, कॉलेज चेंज हो सकता है, कहीं भी जाना चाहें. अच्छा, दिल्ली हो सकता है. अच्छा, एनएलयू दिल्ली हो जाएगा तो फिर हम एक बार वापस बैठेंगे, विल डिस्कस दैट अगेन. ओके, ठीक है सर. ओके, थैंक यू सो मच सर. थैंक यू बेटा, थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय.